दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे एक और वीडियो में। तो दोस्तों आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं वायरल खांसी के बारे में। जैसा कि दोस्तों अभी मौसम चेंज हो रहा है, इस टाइम में खांसी जुकाम बहुत अत्यधिक चल रहा है, बहुत तेज़ी से हो रही है लोगों में खांसी जुकाम की प्रॉब्लम, और छोटे बच्चों में ज़्यादातर। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिए, बहुत ही इन्फॉर्मेशन बहुत महत्वपूर्ण है, इसमें जानकारी दी गई है, तो आप स्किप मत करके पूरा देखिए वीडियो। तो दोस्तों सर्द गर्म के मौसम में खांसी एक आम बात हो गई है लोगों के लिए। तो खांसी अगर एक बार हो जाती है तो जल्दी छोड़ने का नाम नहीं ले रहा है, अभी जो वायरल चल रहा है इस टाइम में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं खांसी के ही बारे में। तो दोस्तों आप सभी के लिए लाए हैं एक खांसी की सिरप जो बहुत ही फ़ायदेमंद और बहुत ही कारगर है। तो दोस्तों इस सिरप का नाम है एल्ब्रोक्सिल है दोस्तों। ये बहुत ही अच्छा सिरप है, बहुत ही बेस्ट खांसी के लिए। ये छोटे बच्चों में भी यूज कर सकते हैं आप, बड़ों के लिए भी, बट क्वांटिटी जो है बच्चों में कम रहेगी, बड़ों में ज़्यादा रहेगी। कैसी भी खांसी हो दोस्तों इस सिरप से सही हो जाता है। कितना भी कफ आ रहा हो, कफ जम रहा हो खांसी में, अगर आपको हफ्ते 10 दिन से महीने भर से खांसी आपकी नहीं सही हुई है तो आप लेकर सही कर सकते हैं इस सिरप से। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये सिरप के बारे में। तो इस सिरप में देख सकते हैं आप, ये एल्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड टर्बुटालिन सल्फेट ये सब है दोस्तों। कंपोजिशन की बात करते हैं तो एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, टर्बुटालिन सल्फेट 1.5 mg और ये गैफनेसिन 50 mg। तो दोस्तों देख सकते हैं आप। तो दोस्तों जैसा कि हमने कहा ये खांसी की सिरप सबसे बेस्ट है। तो दोस्तों आप ये बात करते हैं आएगा कितने का, तो ये देख सकते हैं आप 88 रुपये का, 88 रुपये का ये 100 ml का है दोस्तों। आप सब इसे अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं, ले सकते हैं। और अगर आप छोटे बच्चों में देना चाहते हैं, जैसे 3 साल से 5 साल का बच्चा है, तो उसको आप 5 ml दे सकते हैं, 5 ml सुबह दोपहर शाम। और उससे भी छोटा अगर बच्चा है तो उन्हें 2.5 ml दे सकते हैं आप, 2.5 से 3 ml। और बड़ों के लिए 10 ml आप सुबह, 10 ml शाम और 10 ml दोपहर में ले सकते हैं, 3 टाइम। कैसी भी खांसी हो दोस्तों दूर हो जाएगी। अगर आप चाहें तो इस्तेमाल करने से पहले आप एक बार डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। आप 2 दिन इस्तेमाल करिए, अगर नहीं सही हो रहा है तो आप डॉक्टर को दिखा के फिर दवाई लाइए, आप 100% आपको रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप सभी को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।